प्यारे बच्चों, माय चिल्ड्रेन, पिछले वीडियो में मैंने ए टेल ऑफ टू बर्ड्स के 3 डॉट के बारे में बताया था, जिसमें बतलाया था कि एक माँ अपने 2 छोटे बच्चों के साथ एक जंगल में रहती है। माँ मर जाती है एक आंधी और तूफान में, और बच्चे दोनों अलग अलग हो जाते हैं और दोनों को एक अलग अलग रहने का आवास मिल जाता है। तो आज हम इस चैप्टर का नेक्स्ट वीडियो लेकर चलेंगे, जिस चैप्टर का नाम है ए टेल ऑफ टू बर्ड्स। जब दोनों पक्षी के बच्चे अलग अलग हो जाते हैं, आवास अलग अलग मिल जाते हैं, तो क्या होता है, हम इसके बारे में जानेंगे। There once lived a bird and her 2 newborn babies in a forest. once का अर्थ हमने क्या बताया था? एक बार। ये देयर साइलेंट हो जाता है, वहाँ एक बार रहता था, ऐसा नहीं कहेंगे। देयर को हम साइलेंट रख लेंगे और इसको हम कैसे पढ़ेंगे? एक बार रहता था एक चिड़िया एंड हर 2 न्यू बॉर्न बेबीज, और उसके 2 नए जन्म लिए बच्चे, है ना। एक बार एक पक्षी और उसके 2 बच्चे जो नए नए जन्म लिए थे रहते थे इन ए फॉरेस्ट। कहाँ रहते थे? जंगल में रहते थे। दे हैड ए नेस्ट इन ए टॉल। दे हैड मतलब उनके पास था, एक घोंसला था। इन ए टॉल मतलब लंबा सा घोंसला था। शैडी ट्री, लंबा सा घोंसला नहीं था। इन ए टॉल शैडी ट्री, इसमें कॉमा क्यों दे दिया है? कॉमा नहीं होना चाहिए। मतलब लंबा सा छायादार पेड़ पर एक घोंसला था। एंड देयर द मदर बर्ड, और वहाँ माता पक्षी टुक केयर, सावधानी रखती थी, देखभाल करती थी, ध्यान रखती थी। ऑफ हर लिटिल वंस डे एंड नाइट, अपने छोटे बच्चे का वह दिन और रात ध्यान रखती थी। तो प्यारे बच्चों, हम नेक्स्ट वीडियो में अगला स्टांजा पढ़ाएंगे। आज की स्टांजा यहीं तक सीमित रखते हैं, और कमेंट में लिखिएगा। अगर अधिक स्टांजा की ज़रूरत है तो कमेंट में कुछ लिखा कीजिएगा, तब हमको समझ में आएगा कि हमसे जो सीखने वाले बच्चे हैं वो अधिक से अधिक ज्ञान लेना चाहते हैं। तो फिर हम अगला वीडियो बनाएंगे, और बड़ा वीडियो बनाएंगे। तत्काल मैं थोड़ा छोटा वीडियो बनाता हूँ कि आप लोग परेशान नहीं हो, उबाऊ ना हो जाए। और अगर अच्छा वीडियो लगे और आपको लगे कि वीडियो हमको बिल्कुल बनाना ही चाहिए, तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे कि हमको लगेगा कि वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है बच्चों के लिए। और लाइक सब्सक्राइब करते रहिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा, कि और भी किसी के बच्चे होंगे उनको भी सीखने का अवसर मिले। इतना समझ लीजिए कि मेरे क्लास पर आप बने रह गए तो 1 महीना के अंदर आप अंग्रेज़ अपने आप में ज़रूर समझेंगे। ठीक है। और दूसरे विषय के लिए भी अगर क्लास चाहिए तो आप कमेंट में लिख करके भेजिएगा, हम दूसरे विषय के लिए भी तैयारी करेंगे।
चाहे मैथ हो, साइंस हो, सोशल साइंस हो। ठीक है, ओके, बाय।